بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال الله تبارك وتعالى والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وقال تبارك وتعالى لقد كان لكم لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور صدق الله العظيم. عزیز دوستو اور پیارے ساتھیو, اللہ کا بہت بڑا فضل اور انعام و کرم ہے کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو دوبارہ اس مجلس میں جمع کیا ہے. آج ہمارا موضوع سخن ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ہم لوگوں نے گزشتہ کی مجلس میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت, اس کی ضرورت کیا ہے, اس پر گفتگو کی. اس میں ہم نے بتایا کہ سیرت ایک ایسی چیز ہے جو قرآن اور حدیث کے درمیان برج کی حیثیت رکھتی ہے. جو آدمی قرآن و حدیث کو اچھی طریقے سے سمجھنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ذہن نشین کر لے, اپنے ذہن میں, دل میں, دماغ میں سامنے رکھیں, جب جا کے اسے قرآن و حدیث اچھی طریقے سے سمجھ میں آئے. اور اس کے بعد ہم نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے, تو ہم مسلمانوں نے جو بھی چیز جس کا تعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو گیا ہے اسے محفوظ کر لیتے ہیں. ہم لوگوں کی خوبی کیا ہے, ہم مسلمانوں کے پاس ایسے تین چیزیں ہیں جو اس سے پہلے والی کسی امت کے پاس نہیں تھا, نہ اس کے بعد آنے والی کسی امت میں ہوں گا. تین چیز ہم نے کیا ہے. کیا ہے؟ سب سے پہلے ہمارے پاس اسناد کا علم ہے. اسناد کا علم کیا مطلب؟ اسناد کا علم, جو بھی بات آپ سنیں پوچھیں گے آپ نے کس سے سنا, وہ بتائیں گے میں نے اس سے سنا. اس آدمی کو پوچھیں گے وہ آدمی کس سے سنا, وہ آدمی بتائے گا میں اس سے سنا. ایسے ہی سلسلہ چلے گا, سند, چین آف نریشن. یہ ہماری امت میں کسی کے پاس نہیں, یہودیوں کے پاس نہیں ہے, نہ نصرانی کے پاس ہے, نہ کسی کے پاس ہے, نہ جیوس اینڈ کرسچینس, کسی بھی قوم کے پاس یہ چیز نہیں ہے. اس لیے ان کی پوری تاریخ محفوظ نہیں ہے. لیکن ہماری خصوصیت کیا ہے, ہم لوگ اس طریقے سے تاریخ محفوظ کرتے ہیں, پوری بات ہمارے پاس محفوظ ہے. کوئی گھڑی ہوئی چیز ہم نہیں قبول کریں گے, پیور چیز قبول کریں گے. اور یہ ایسا علم ہے, اس کی حفاظت ہم لوگوں نے ایسی کی ہے کہ اس میں اندھا بھی بھروسہ کر سکتا ہے. سبحان اللہ, آج آپ نیوز پڑھے, نیوز پیپر میں, ہندو میں پڑھے, ٹائمز آف انڈیا میں پڑھے, اس میں جو نیوز ہے نہیں انتھیٹک ہے, نہیں ہے, نہیں معلوم. رپورٹر ہو سکتا ہے جھوٹ بولا ہو, رپورٹر ہو سکتا ہے کہ کسی قوم کی دشمنی میں من گھڑ باتیں درج کی ہوں, ہو سکتا ہے. لیکن ہم 1400 سال پرانے واقعات پڑھیں گے اور کہیں گے کہ یہ بالکل صحیح ہے. آج کے نیوز پیپر میں جو قصہ ہے, جو انفارمیشن ہے, اس سے زیادہ مضبوط اور اس سے زیادہ انتھیٹک ہے. کیسے؟ کیونکہ رپورٹرز کی زندگی ہے ہمارے پاس. رپورٹ کیا ہے, دوسری بات, رپورٹر کون ہے, اولا سامنے رپورٹر کی پوری زندگی ہے, پوری زندگی پڑھے ہم, کہیں بھی دیکھا کہ جھوٹ بولا ہے اسے اور اس کے رپورٹ کو پھینک دیں گے ٹھاگے, سمجھے آپ. تو ہمارے پاس اسناد کا علم ہے, نریشن کا علم ہے, کون سی امت کو بھی نصیب نہیں ہوا. بہت بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا. نمبر دو, ہمارے پاس
इराक का इल्म है, लैंग्वेज, लिंग्विस्टिक चीजें, जबान की हिफाजत। कौन सी जबान की हिफाजत? जिस जबान में शरीयत है। और कौन सी जबान है? नदीम अरबी। महफूज किया हम लोगों ने। क्या मतलब महफूज किया? तमिल जानते हैं, एक जबान है, लेकिन एक 500 साल पहले का सिंगोटोन पैदा हो गया जी, सिंगोटोन पैदा होकर आ गया मदुरई से, वो बात करेगा तो आपको समझ में नहीं आएगा। हालांकि वो तमिल बोलेगा, लेकिन आप कहेंगे कि भाई इधर इंग पे चिल रहा है, वहां फिर पेजे तमिल से लोकल लैंग्वेज बंद पेस वापस पूरी होंगी, ये समझ में नहीं आएगा। 100 साल पहले जो उर्दू बोलते थे उनको दोबारा जिंदा कर दें, वो जो उर्दू बोलेंगे आप बोलेंगे भाई देखिए उर्दू नहीं बोल रहे आप। लेकिन यही 2000 साल पहले जो अरबी था उसे दोबारा जिंदा कर दें, वो बोले तो हम समझेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। वो जो बोलता है उसे हम समझेंगे कैसे? क्योंकि वो जो ट्रेंड था, वो जो जबान थी, उसे ऐसे ही महसूस रखे हम लोग। किसी के पास ये चीज नहीं है। हिब्रू ले लीजिए आप, हिब्रू ज्यूइश लैंग्वेज मर गई थी, पूरी खत्म हो गई, लेकिन दोबारा जिंदा कर रहे हैं लोग, दोबारा खोद रहे हैं, दोबारा रिसर्च कर रहे हैं, दोबारा जो है लोगों को पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। नहीं हो सकता, मूसा अलैहिस्सलाम जो जबान बोल रहे थे हो सकता है अल्लाह ने? नहीं कर सकते, हो नहीं सकता, मुस्तहील। बल्कि चारों मुस्तहील चीज है। क्या मतलब चारों मुस्तहील चीज? हाँ, अरबी में मकौला है राबिउल मुस्तहीलात। अगर कोई चीज को आप कहना चाहते हैं कि भाई इम्पॉसिबल है, हाई इम्पॉसिबल, तो अरब कहेंगे राबिउल मुस्तहीलात, यानी चारवां इम्पॉसिबल थिंग है। तो इससे पहले के तीन क्या हैं? इससे के पहले तीन में सबसे पहले चुड़ैल, उसके बाद एक ऐसा परिंदा जिसके पर बहुत बड़े हों, तसव्वुरी परिंदा नहीं है वो, लेकिन लोगों ने बनाया है। किसी को डराना चाहते कहेंगे कि भाई अनका, अनका जैसा, यानी अनका एक इमेजिनेशन परिंदा है, लेकिन अरब बना रखे थे। उसी तरीके से नंबर तीन क्या है? बेहतरीन दोस्त। जी अलखिलुल वफी, बेहतरीन दोस्त नहीं मिलता। तो चारवीं चीज क्या है जो आपने बताई, इम्पॉसिबल चीज? तो क्या है ये जो जबान की हिफाजत है? हम लोगों ने इस तरीके से किया है कि कोई दूसरे कौम वाले कर नहीं सकते, हिफाजत ही नहीं कर सकते। क्यों हमने जबान की ऐसी हिफाजत की? क्यों, क्या वजह है इसकी? कुरान उसमें है, खलास। कुरान की जो जबान है नहीं, कुरान को हिफाजत करना चाहे तो हमने पूरी जबान की हिफाजत की। मिसाल के तौर पर आपको एक आदमी 1 लाख रुपए दिया, बोला कि भाई घर में रखो, जतन से रखना, इसका जतन करना, ये बहुत कीमती चीज है, पैसे हैं। तो अकलमंद आदमी क्या करेगा? घर में जाकर तिजोरी में रखेगा, तिजोरी को लॉक करेगा जी। उसके बाद सोचेगा कि नहीं, तिजोरी हो सकता है बीवी खोले, तो कहेगा कि कमरे को लॉक डालो जी, पूरे कमरे को लॉक डालो, और कमरे में कोई नहीं आएगा मेरी हिफाजत, मेरी इजाजत के बगैर, पूरा कमरा हिफाजत करता है। तो उस तरीके से हमने क्या किया, कुरान की जबान की हिफाजत के लिए पूरी जबान की हिफाजत की, पूरा इन एंड आउट, नूक एंड कॉर्नर, मीनवान, पूरी हिफाजत कर ली। ये चीज इससे पहले किसी भी कौम को नसीब नहीं हुई। क्रिश्चियंस जिनके पास उनका खुदा का जो बाइबल से कहते हैं मुहर्रफ चीज, उसकी हिफाजत है, कहते हैं कि महफूज है। बुनियादी सवाल, बाइबल किस जबान में आया? हाँ, आरामिक। जबान में इख्तलाफ है, बाज लोग कहते हैं सुरियानी, बाज लोग कहते हैं आरामिक। अब कैस इसमें है बाइबल? इंग्लिश में है। तो फिर कहाँ है असल बाइबल? जबान की हिफाजत नहीं किया, आप क्या दीन की हिफाजत करेंगे? क्या दावा कर रहे हैं? यहीं पर आपके पूरे इमारतें गिर गए, पूरी इमारतें गिर गए, खत्म हो गए, लेकिन हम लोगों ने पूरी जबान की हिफाजत की है, अल्हम्दुलिल्लाह। नंबर तीन हमारे पास, हम मुसलमानों की खसूसियत, हम लोगों के पास इल्मुल अंसाब है, नसब का इल्म। क्या मतलब नसब का इल्म? आप नदीम हैं,
जी आप कौन है, कहाँ से, आपके दादा कौन है, कहाँ से, वो दादा कहाँ है, किधर के हैं, कहाँ खत्म होते हैं, पूरा महफूज है हमारे पास, नसल नसब नसब की हिफाजत इससे पहले लोगों के पास नहीं थी। हाँ जनरेशन एंसेस्टर्स जीनियोलॉजी जो भी कहना चाहे आप कह लीजिए, यानी नसब का है नसल, आप कहाँ से है इसकी हिफाजत। इसीलिए हम देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब कहाँ तक महफूज है, आदम अलैहिस्सलाम तक बयान कर सकते हैं, लेकिन हम लोग क्या हैं इन रिस्पेक्टिव ऑफ ऑथेंटिसिटी अदनान तक बयान करते हैं, कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब कहाँ तक है, ये 30वें पुस्तक और पूरे नाम याद है हम लोगों को, ऐसे ही मनगढ़ बात ही नहीं है, पूरा नाम याद है, सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे सहाबा का पूरा नसब महफूज है। जो भी आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से जबान खोला है उसका नसब महफूज है। नसब की हिफाजत हम लोगों के पास है, कोई इधर उधर बाहर का आदमी अंदर नहीं आ सकता, इससे पहले लोगों के पास ये नहीं था। ये तीन खसूसियत है मेरे दोस्तों दुनिया में अल्लाह ताला ने हमको दिया है, हमारे अलावा किसी को यह नेमत नसीब नहीं हुई, समझे आप। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी जब हम बयान करना शुरू किए तो हमने बताया कि जो भी बातें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक रखती हैं वो बयान कर दी जाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब में पैदा हुए, हमने अरब क्या है देख लिया, क्या मतलब है वो देखा, कैसी जमीन है वो देखा, उसके बाद हमने अरब के पुराने कौमों को शुरू किया, देखा कि वो लोग कौन थे, तो उसमें हमने बताया कि अरब आरिबा, अरब बादिया, अरब आरिबा, अरब मुस्तारिबा, ये तीन किस्म के अरब हैं। तो अरब बादिया में हमने आद समूद तस्म जदीद ये पुराने लोग थे जो खत्म हो गए, उसके बाद हमने अरब आरिबा को देखा, तो क्या बताया हमने इनके दादा कौन हैं, यारुब बिन कहतान, तो इन लोगों के कई बच्चे थे, इसमें से दो नस्ल मशहूर हुए, एक हिमियर और एक हाँ कहलान। इंशाल्लाह हम आगे चलकर गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि हिमियर जो है हुकूमत किए थे, तो हम आगे चलकर जो हुकूमतें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले अरब में थी इसमें हम चंद बातें बयान करेंगे। तो कहलान, कहलान में कई कबीले निकले, मशहूर कबीले, उसमें से कौन है भाई मशहूर, अज, उसके बाद इमरान बिन अम्र, जुफना बिन अम्र, उसके बाद बनु तई, किन, ये तमाम चीज़ें हमने बताया, सहलाबा बिन अम्र जिसमें से औस और खजरज हैं, ये भी हमने बताया। तो उसके बाद हम अरब मुस्तारिबा शुरू किए थे, उसमें हमने बताया कि इनके दादा कौन हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम, जिन्होंने कबीले जुरहम से अरबी जबान सीखी। यहां पर हमारी बात खत्म हुई थी। इस्माइल अलैहिस्सलाम के 12 बच्चे थे, उनके 12 बेटे थे, इसमें से दो मशहूर हैं, एक है कैदर बिन इस्माइल, एक दूसरे हैं नाबित बिन इस्माइल, ये दो मशहूर हैं। कैदार बिन इस्माइल, नाबित बिन इस्माइल, नाबित बिन इस्माइल, इसमें से नाबित के जो नस्ल थी, ये जो बातें मैं बता रहा हूं कब की बातें हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने से तकरीबन 3000 साल की पुरानी बातें कहो। तो नाबित की नस्ल में से कई लोग आए जिन लोगों की हुकूमत काम हुई, कभी कभार इन लोगों ने हुकूमत भी की लेकिन नाम खत्म हो गया, लेकिन कैदार वो बाकी रह गए, कैदार जो थे वो बाकी रह गए, इनकी नस्ल ऐसे ही आगे बढ़ी। इसमें से इनकी नस्ल में से सबसे मशहूर शख्स जो आगे चलकर बने उनका नाम है अदनान, उनका नाम है अदनान, हाँ नाबित ने कैदार, अदनान, अदनान को नहीं है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 21वें दादा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या है, मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुतल्लिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुस्सी बिन किलाब बिन काब बिन मर्रा बिन गालिब बिन नबर बिन फहर बिन मालिक बिन खुजैमा बिन मुद्रिका बिन इलियास बिन मुदर बिन माद बिन माद बिन नहीं निजार बिन माद बिन अदनान, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 21वीं पुस्तक की नस्ल है। तो 21वें पुस्तक में कौन है, अदनान, ये कौन थे,
ये मक्के में थे, चूंकि पूरी नस्ल मक्के में थी, ये जब थे तो इनके दौर में कई खतरनाक वाकयात पेश आए, खास तौर पर जब इनका बच्चा पैदा हुआ जिनका नाम था माद। इस दौर में अरब पर बुख्त नसर हमला किया, बुख्त नसर लिख लीजिए, बुख्त नसर एक शख्स। ये कौन है बुख्त नसर? अहसंत बारकल्लाहु फीक, जो दो ऐसे बादशाह हैं मुसलमान जो सारी दुनिया में हुकूमत थी, खतरनाक लोग थे। कौन है वो मुसलमान बादशाह? एक सुलेमान, एक ज़ुल्क़रनैन, दूसरे काफिर दो बादशाह। कौन है वो? एक है नमरूद, दूसरा बुख्तनसर। नमरूद बहुत पुराना, सुलेमान बहुत पुराने, ज़ुल्क़रनैन बहुत पुराने, बुख्तनसर बाद में आया। ये जमीन में गैर मामूली हंगामा किया, ये कोई ऐसी जगह नहीं छोड़ा जहां इसने हमला नहीं किया हो, हर जगह हमला किया, तबाह बर्बादी गारत गिरी इसका शेवा था। तो इसने अरब पर भी हमला किया। देखिए आमतौर पर लोग अरब पर हमला नहीं करते, ये जो रूम और पर्शिया के लोग हैं ये अरब को टच ही नहीं करते, बोलते हैं कि सहरा है, सहरा में कौन जाकर अपने आप को फंसा लेगा, कोई नहीं आए। लेकिन ये ऐसा जालिम था कि इसे काबे की बातें पहुंची तो उसने कहा कि काबे पर मैं हमला करूंगा, तो काबे पर इसने हमला किया और गैर मामूली फसादात किए। तो जब फसादात हो रहे थे तो अदनान क्या किए, अपने बच्चे के साथ जो है निकलने की कोशिश किए, निकल नहीं सके, निकल गए। तो इनके बेटे जो माद थे, इनको जो है बनी इसराइल के एक नबी थे जिनका नाम बिरयामा, बिरयामा एक नबी थे, वो आकर माद को लेकर चले गए। माद जाकर फलस्तीन में एक मुद्दत तक जिंदगी एक गुजारी, उसके बाद जब बुख्तनसर चले गया तो वापस आ गए कहां पर? मक्के में। ये काबिल जिक्र वाकया, बुख्तनसर का हमला अरब में, समझे आप? तो उसके बाद जब माद आ गए तो माद को जो है अल्लाह ताला, जब वापस आए तो कबीले जुरहम के कोई बाकी नहीं थे, पूरे खत्म हो गए थे सिवाय एक आदमी के। जी ये आए वापस और कबीले जुरहम के इस आदमी की बेटी से शादी किए। शादी करने के बाद इनको अल्लाह ताला ने औलाद दी जिनका नाम था निजार। जिनका नाम क्या है? निजार। ये निजार को याद रखिए, निजार है टर्निंग पॉइंट। निजार, निजार के चार बेटे थे, एक यार, एक अनमार, एक रबिया, एक मुदर। अब चार भी याद रखने की जरूरत नहीं, लेकिन कम से कम रबिया और मुदर को याद रखिए। रबिया मुदर यही उसके बाद के पूरे अरब हैं। रबिया और मुदर हिजाज के जो भी अरब हैं ये दो पर खत्म होते हैं, रबिया एक दूसरे मुदर। दोनों के दरमियान आगे चलकर गैर मामूली असबियत पैदा हो, रबिया मुदर को नहीं मानते, मुदर रबिया को नहीं मानते, गैर मामूली झगड़े। इसी वजह से एक आदमी मुसलमान कज़्ज़ाब के पास आया। मुसलमान कज़्ज़ाब जानते हैं, झूठा नबी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में नबूवत का दावा किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके तरफ पलट कर भी नहीं देखे, एक मरतबा खत में लिखकर भेजा के मोहम्मद आधी जमीन तुम्हारी आधी जमीन मेरी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले देखिए जमीन पूरी अल्लाह जी, जमीन पूरी अल्लाह की है, इसमें ना तेरा आधा है ना मेरा आधा है, कुछ भी नहीं बोले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये आदमी झूठ आया बोल के उसे खुद मालूम, अब पूरे कबीले के लोगों को मालूम। एक आदमी गया मक्के से निकलकर मुसलमा को देखने के लिए, वाकई ये भी नबी है या नहीं है। जाया मुसलमा से पूछा के तू तेरा कलाम सुना, तो मुसलमान बोला के उत्ताहिना तो तहना वो गुजदा वो नकी, ये वो जो है आयात सुनाया। वो आदमी जो है पूरा आयात सुनने के बाद कहा रअईतु कलाम मोहम्मद युखातिबुल अक्ल व रअईतु कलाम का युखातिबुल बतन। देख मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम सुना तो वो पूरी बात जो है अकल को छेड़ती है, अकली बातें हैं, लेकिन तेरी पूरी बातें जो है उसका ताल्लुक पेट से है। क्योंकि उसके आयत क्या है वो ताहिना तो तहना, क्या मतलब? आटे को घोटने वाली, आटे को तलने वाली, ये खाने वाली वो खाने वाली। तो बोला के जो है तेरी पूरी आयत है जिसका ताल्लुक पेट से है, तू जो है पेट का आदमी है। उसके बाद देखिए ये खतरनाक बात है, इसलिए वाकया जिक्र किया। उसके बाद कहता है जालिम आदमी वल्लाह लकाज़िब रबिया अहब्ब इलैना मिन सादिक़ मुदर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुदर के कबीले से, ये जो झूठा रहा था ये रबिया कबीले से था।
कहता है कि रबिया का झूठा हमारे पास ज्यादा महबूब कर है मुदर के सच बोलने वाले से। असर भी देखिए आप, यानी रबिया कबीले का झूठ बोलने वाला हम उसे ज्यादा पसंद करते हैं बनिस्बत उस आदमी के जो मुदर कबीले का है जो सच कह रहा है। नहीं मानेंगे, झूठा पसंद है, मुदर कबीले का सच्चा पसंद नहीं है। यानी असभ्यत, गैर मामूली असभ्यत पैदा हुई। तो ये रबिया और मुदर ये निजार के बच्चों में मशहूर हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजर से हैं। अब देखेंगे रबिया के क्या मशहूर कबीले हैं। जी चंद दिलचस्प बातें हैं इसमें। इसमें सबसे पहले मशहूर कबीला असद बिन रबिया, एक मशहूर कबीला है। ये लोग जो है कोइत के आसपास, जी आज का जो दम्माम जुबैल है वहां आसपास जो है आबाद हुए थे उस जमाने में। उसके बाद अनाजा, नंबर दो अनाजा कबीला। अनाजा ये कौन है? अनाजा ये अनाजा जो है आज के सऊदी अरब के आल सऊद है, नहीं उनका दादा है अनाजा। अनाजा कबीले से आल सऊद बने हैं। आल सऊद कौन है? ये जो सऊदी अरब में हुकूमत चल रही है अल जजीरतुल अरब सऊदिया, सऊद जो है इसी से निकला। ये कौन है सऊद? ये लोग जो है असल में कहाँ के रहने वाले हैं? अरर, नॉर्थ साइड अरर के रहने वाले हैं। यही अनाजी कबीले के हैं, यही अनाजी कबीले के हैं। इनके कबीले में एक 250 साल पहले बादशाह निकले, उसमें से एक बादशाह था जिसका नाम मोहम्मद बिन सऊद। नाम क्या था? मोहम्मद बिन सऊद। ये दरिया एक इलाका है रियाद में, वहां पर उस जमाने में इनकी सल्तनत थी। अब यही दरिया में कौन आए? शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब आए। शेख अब्दुल मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब फरे मिला एक बाजु करिया है, वहां के रहने वाले थे। जब इन्होंने अपनी दावत का आगाज किया तो हुरे मिला के लोगों ने इनकी मुखालफत की, तो वहां से निकलकर दरियाई आ गए। और एक दिलचस्प बात यह है कि शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के असातिज़ा में कई हिंदुस्तान के उलमा हैं, उसमें से हया सिंधी जो मदीने में रहते थे असल में हिंदुस्तान के, और शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ने कई हिंदुस्तानी उलमा से इल्म हासिल किया है। ये अल्लाह का फजल है जो हिंदुस्तानियों के लिए अल्लाह ताला ने महफूज रखा है। तो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की दावत पर लब्बे कहा कौन? मोहम्मद बिन सऊद, दरिया इलाके के ये बादशाह थे। तो जब इन्होंने इनकी दावत कबूल की तो उसके बाद इनकी बात फैली, और उसके बाद इन लोगों ने बाकायदा जिहादें की। जी बाकायदा जिहादें की, उसके बाद बड़ी कद्दो काविश के बाद इनकी सल्तनत कायम हुई सारे जो है सऊदी अरब में। आखिरी जो सल्तनत इनकी मजबूत कायम हुई वो 1925 में। उसमें अब जो आप सऊदी अरब का जो है नक्शा देखते हैं, ये पूरे बस्ती के पूरे गवर्नर्स ने मोहम्मद बिन सऊद के खानदान के एक आदमी को जिनका नाम है अब्दुल अजीज बिन अब्दुल रहमान बिन मुकरिन बिन सऊद, इनकी जो है खिलाफत को मानी, इनकी जो है मतलब बादशाहत को मानी। तो उसके बाद से उनके बेटे हुकूमत कर रहे हैं सऊदी अरब के अंदर। तो ये सब कहाँ जाकर खत्म हो रहे हैं? यही रबिया के बेटे अनाजा। उसके बाद अब्दुल कैस मशहूर कबीला है। उसके बाद बकर, ये कबीला जिनका नाम बकर। ये कौन है कबीले वाले? ये कौन है बकर? नहीं अबू बकर नहीं, बकर है ये और बनू खुजा। बनू खुजा भी इनमें से, बनू खुजा भी है, लिख लीजिए खुजा, बाद में हम सुनेंगे खुजा के लोग कौन है, दिलचस्प लोग हैं बकर। यही खुजा और बकर की लड़ाई की वजह से फतेह मक्का हुआ। फतेह मक्का जो आप इंशाल्लाह आगे चलकर सुनेंगे तो उसके बेसिक रीजन यही है, दोनों लड़ लिए। खुजा का सपोर्ट कौन कर रहे थे? मुशरिकीन मक्का कर रहे थे, और बनू बकर मुसलमानों के साथ थे, अगर थे काफिर थे, मुसलमान उनको जो है हिल्फ दिए हुए थे। झगड़े में बनू खुजा ने बनू बकर को मार दिया। इन लोगों ने मुशरिकीन मक्का ने बनू खुजा का सपोर्ट किया। अब मुआहदा क्या था कि मुसलमानों के खिलाफ किसी भी लोगों के सपोर्ट नहीं करेंगे मुशरिकीन। मुआहदा टूट गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अचानक हमला किया, मक्का फतह हुआ। तो यही बकर के लोग हैं। उसके बाद मशहूर कबीला बनू हनीफा। बनू हनीफा कौन है? इसी में से झूठा नबी है मुसलमान कज़्ज़ाब, इसी जो है खानदान से है बनू हनीफा से। आज भी जो है तो रियाद के अंदर एक इलाका है बदिया, ये पूरा जो है बनू हनीफा के आसपास कायम है। हम एक जमाने में रोजाना जो है इन लोगों की वादी से गुजरते थे, बनू हनीफा आज भी मशहूर है वादी बनू हनीफा के नाम से।
तो ये लोग जो है रियाद के आसपास और सारे अरब में फैल कर रहे थे, ये बनू रबिया के लोग। उसके बाद है मुदर। मुदर मुदर कौन है? ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा है। मुदर के दो बच्चे थे जो मशहूर हुए, एक है कैस ऐलान, एक दूसरा है इलियास। कैस ऐलान और दूसरा इलियास। कैस ऐलान इलियास मुदर के दो बच्चे। आप ऐसे चार्ट बना लेंगे तो अच्छी तरीके से बात समझ में आएगी। निजार, निजार के दो बेटे रबिया, मुदर। रबिया में जो कबाइल में बताया उसे लिख लीजिए। उसके बाद मुदर को फिर जो है दो लकीरें खींचिए उससे, एक में लिखिए कैस ऐलान और दूसरे में इलियास। कैस ऐलान के भी कई कबीले थे, उसमें से मशहूर बनु हवाजिन और बनु गफफान। बनु हवाजिन, बनु हवाजिन कौन है? जिनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे तायफ लड़ी थी, उसमें बनु हवाजिन के लोग कई लोग थे। और बनु हवाजिन में से मशहूर कबीला, उसमें से एक मशहूर कबीला बनु सकीफ, सुने होंगे बनु सकीफ। उसमें से मशहूर सहाबी हैं मुगैरा बिन शौबा सकफी, उसके बाद मसूद अल सकफी, उरवा बिन मसूद अल सकफी, और हज्जाज बिन यूसुफ सकफी जी, और उसके मुख्तार सकफी, हम जो भी सकफी हैं हज्जाज के भांजे हैं। तो मशहूर लोग निकले सकफी खाना। एक वहाँ है अतफान, मतलब हवाजी। और आज के सऊदी अरब में आप देखेंगे तो उतई भी सुने होंगे आप, उतैबी मुजैनी, ये सब क्या हैं? इसी कबीले से ताल्लुक रखते हैं। नंबर दो बनु गफफान, कैस ऐलान के दो मशहूर बच्चे, एक बनु हवाजिन और दूसरे बनु गफफान। बनु गफफान में से कौन है? अबू ज़र गिफारी, ये गफफान के कबीले से हैं। गफफान कबीला जो है मशहूर इस वजह से था कि पूरे लुटेरे थे, पूरे अरब में लुटेरे थे, उत्ता उत्तरुक, कोई आदमी सुकून से सफर नहीं कर सकता था। बनु गफफान के लोग आ गए, खैर इसमें है कि आप अपने पूरे चीजें दे दे निकल जाएं, क्योंकि कोई आदमी इनसे बच नहीं सकता था। सहरा के लोग क्या थे? छापा मारू लोग थे, और कई लोगों को इन्होंने लूटा है। तो इसमें से बनु गफफान में से बनु अबू ज़र गिफारी, अबू ज़र गिफारी जब इस्लाम कबूल किए तो क्या किए? बोले कि मैं बरमला ऐलान करूंगा। कहां जाकर ऐलान करूंगा? काबे के अंदर हरम में जाकर लोगों के सामने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहूंगा, बरमला कहूंगा, कोई मुझे रोक नहीं सकता। लोगों ने रोका उनको, बताया कि नहीं मैं क्यों डरूं, जा ऐलान किया और उन पर मुसीबत आलाम के पत्थर तोड़े गए, खूब मारा गया। क्यों छोड़ दिया गया उनको? बाज़ लोग आकर बोले कि भाई गफफान कबीले का आदमी है, छोड़ दो इसे, ये गफफान कबीले का है, मसला हो जाएगा, बेहतर है कि छोड़ दो इसे। तो उसके बाद लोगों ने छोड़ा। क्यों छोड़ा? क्योंकि गफफान कबीले के थे, और गफफान क्या थे? छापा मारू लोग थे, मुश्किल आ जाएंगे, उसके बाद कोई सफर नहीं कर सकता, मक्के से बाहर नहीं कर सकता। और इन लोगों के घर कहाँ थे? मक्के से जिद्दा के जाने के रास्ते में थे गफफान। अब क्या है, लोग जिद्दा को जाते थे किस वजह से? सफर करने के लिए। उस जमाने में जो है वो हर बार जिद्दा नहीं था उस जमाने से, तो मक्के के लोग उधर जाते थे सफर करने के लिए। अब कहाँ से जाएंगे? ये गफफान लोगों के ऊपर से जाएंगे, कोई बच नहीं सकता, तो डर कर छोड़ दिए। तो ये थे बनु गफफान। उसके बाद इलियास, इलियास मशहूर कबीला बनु तमीम, ये मशहूर कबीला है। क्या है खसूसियत इनकी? बनु तमीम की खसूसियत नहीं सुने आप? बनु तमीम की खसूसियत यह है कि ये कयामत तक बाकी रहेंगे, और दज्जाल जब आएगा तो यही कबीले का एक आदमी डटकर सामने आएगा, दज्जाल उसे जबाह करेगा। दज्जाल के कई फितने, उसमें से फितना क्या है? मारेगा जिंदा करेगा। तो बनु तमीम का एक आदमी आएगा, उसे बिल्कुल सर के नीचे से जो सर के ऊपर से दो टुकड़े में चाक करेगा, उसके बाद दोनों टुकड़े के बीच में चलकर जाएगा और लोगों से कहेगा कि देख लो मैंने इसे मार दिया। उसके बाद पीछे आएगा, हुक्म देगा, तो ये आदमी दोबारा जिंदा हो जाएगा, लोगों कहेगा कि देखो जिंदा हो गया। लेकिन ये आदमी कहेगा कि खुदा की कसम मुझे अब यकीन हो गया कि तू ही दज्जाल है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात हमको पहले ही बताई है। तो ये कौन से कबीले का होगा? यही बनु तमीम का होगा। और दिलचस्प बात यह है कि शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब यही कबीले के हैं, हाँ बनु तमीम के हैं। बनु तमीम के लोग बड़े अच्छे लोग हैं, इनका लहजा भी बड़ा अच्छा है,
बातचीत करने का तरीका भी बड़ा अच्छा है जी। आज आज भी सऊदी अरब के अंदर रियाद से 120 किलोमीटर दूर पर एक इलाका है जिसे हौता बनी तमीम कहते हैं, हौता बनी तमीम कहते हैं। ये पूरे बनु तमीम के लोग हैं उधर। उधर जाएंगे तो आपको भोले भाले लोग मिलेंगे जी, नरम लोग मिलेंगे, पूरे नरम लोग माशाल्लाह तबारक बनु तमीम। और इनका लहजा भी मशहूर है, ये लोग हमजा को आइन से पढ़ते हैं, इन्ना का नहीं बोलेंगे, इन्ना का आइन है इनके पास, इनके पास अनाना एक लहजा है जिसका नाम अनाना। हमजा नहीं पढ़ेंगे, हमजा से इनको जो है मसला है, जहाँ कहीं हमजा है वहाँ आइन डालेंगे जी। तो ये कबीला है बनु तमीम, मशहूर लोग हैं। और उसके बाद जो है ये बसरा में जाकर आबाद हुए थे, और बसरा में बड़े बड़े शुअरा निकले। उसमें से मशहूर शायर कौन है? जरीर, फरजदक, ये सब बड़े बड़े शुअरा हैं, ये शायर हैं, पूरे ही कबीले के हैं माशाल्लाह तबारक। और इनकी जो जो भी बातें पूरी क्या मुस्तनद है, ऑथेंटिक है, इनके जो है लैंग्वेज से आप कुरान के लैंग्वेज में कोई फ़र्क नहीं। ठीक है, ये है बनु तमीम के लोग। और कई दिलचस्प वाक़ात हैं, वक्त साथ ही दे रहा। उसके बाद है हुज़ैल, हुज़ैल, हुज़ैल मुदर के एक बेटे, यानी एक नस्ल उनसे निकली तमीम, दूसरी हुज़ैल। हुज़ैल कौन है? ये अब्दुल्ला बिन मसूद का कबीला है, अशेख अल्लामा अब्दुल्ला बिन मसूद अल हुज़ैली। बड़े जो है मजबूत लोग हैं, ये मक्के के बाहर रहते थे, बड़े जो है बदवी किस्म के लोग हैं, आज भी हैं ये हुज़ैली, बड़े बदवी किस्म के लोग हैं, मजबूत लोग हैं जी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इनसे लड़ा तो बड़ी परेशानी हुई इन लोगों से, मजबूत लोग हैं, बड़ी आसानी से जो है हार मानने वाले नहीं हैं। लेकिन अब्दुल्ला बिन मसूद क्या है, शुरू में इस्लाम कबूल की, अब्दुल्ला बिन मसूद नंबर छठे आदमी हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, तो इसी कबीले से हुज़ैल से हैं। उसके बाद बनू असद, मशहूर कबीला। उसके बाद बनू किनाना, उसके बाद कौन है? बनू किनाना। बनू किनाना कौन है जिनका जिक्र हदीस में आया? देखिए, आप कहते हैं इन्नल्लाह अस्तफा इब्राहिम, अल्लाह ताला ने इब्राहिम को चुना, और इब्राहिम के बच्चों में से इस्माइल को चुना, इस्माइल के बच्चों में से बनू किनाना को चुना, बनू किनाना के बच्चों में से हाशिम को चुना, हाशिम के बच्चों में से मुझको चुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस फरमाते हैं तो उसमें बनू किनाना का नाम है। और बनू किनाना क्या है? ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे किनाना, इनकी भी जो है मजबूत नस्ल चली। इसमें यहां पर खत्म होता है इलियास का। रबिया मुदर, रबिया के कबाइल हमने सुना, तफसील में नहीं गए। उसके बाद मुदर में आए तो मुदर के दो बच्चे, एक है कैस ऐलान, एक है इलियास। कैस ऐलान में बनू हवाजिन को देखा और बनू वतफान को देखा। उसके बाद इलियास में आए तो हमने बनू तमीम को देखा, हुज़ैल को देखा, उसके बाद बनू असद को देखा, उसके बाद किनाना। ये पूरे नाम आप देखिए, और कई कबाइल है, मैं नहीं लाया, ये जो भी नाम आप बयान किया हूं मैं, आप आगे चलकर सुनते रहेंगे, इसलिए आप नोट कर लेंगे तो बड़ी आसानी से पहचान ले सकते हैं इन लोगों को। तो किनाना, उसके बाद किनाना ले लीजिए। अब किनाना मेन है, जैसे निजार मेन थे, उसके बाद अब किनाना मेन है, उनको राउंड कीजिए। किनाना हम आगे चलकर इंशाल्लाह एक एक आदमी को लेकर इनकी खसूसियत बयान करेंगे जी। एक एक आदमी ने जो है सन अच्छे काम किए हैं, उसकी जो है जिक्र हम बाद में करेंगे। तो अब किनाना ले लीजिए। किनाना के बच्चों में एक शख्स है जिनका नाम सहर, आपने सुना होगा, सहर बिन नदुर बिन मालिक बिन किनाना, सहर बिन नदुर बिन मालिक बिन किनाना। ये जो सहर है नहीं, इनका लकब है कुरैश, कुरैश जो कबीला है ये सहर का लकब है, असल नाम इनका सहर है, इनका लकब है कुरैश। अरबों के पास अलकाब बहुत जरूरी है, अरबों के पास अलकाब, एक कुनियत है, ये एक लकब है, एक नाम है। कुनियत क्या है? जिसके सामने अब लगा होता है या फिर इब्न लगा होता है। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत क्या है? अबुल कासिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत अबुल कासिम है, इसलिए लोगों को हुक्म हुआ कि कोई अपना नाम या अपनी कुनियत अबुल कासिम मत रखे। हाँ, कुनियत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जिंदे थे, हुक्म था कि सहाबा को तो कोई अपनी कुनियत अबुल कासिम नहीं रखे, क्योंकि बेदबी होगी। आप आसन जा रहे होंगे, कोई दूसरा आदमी जा रहा होगा, एक आदमी बुलाया गया अबुल कासिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पलट कर देखेंगे और आदमी कहेगा कि आपने वो उसको बुलाया, बेदबी होगी। नहीं, इसलिए हुक्म हुआ कि नहीं, कोई अबुल कासिम नहीं बुलाएगा। एक दूसरी कुनियत थी जो कुरैश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रखा था,
استرحزان مذاق کے طور پر. وہ کیا کنیت ہے؟ ابو کبشہ. آگے آئیں گے بہت انشاءاللہ. تو قریش جو ہیں عرب کے پاس ہے القاب کنیت بہت ضروری ہے. نام سے بہت کم پہچانے جاتے ہیں, القاب سے کنیت سے زیادہ پہچانے جاتے ہیں. یہ عرب کا پرانا طریقہ ہے. ابو جہل کہتے ہیں, اس کا نام کیا ہے؟ کیا نام اس کا؟ یہ اس کا لقب ہے ابو جہل, ہم لوگوں نے رکھا, ورنہ اسلام سے پہلے اس کا نام کیا تھا؟ ابو الحکم. اس کا نام کیا ہے؟ حشام بن عمر. حشام, اس کا نام حشام ہے لیکن ہم لوگ اسے ابو الجہل کے نام سے پہچانتے ہیں. تو کنیت کیا ہے؟ بہت ضروری ہے عربوں کے پاس. ابو لہب ہے, اس کی کنیت, اس کا نام کچھ اور ہے. سمجھے آپ, القاب اور کنیت بہت ضروری تھے عرب کے پاس. تو یہ جو سہر ہیں, سہر بن نضر بن مالک بن کنانہ, یہ جو سہر تھی ان کا لقب تھا قریش. اچھا, قریش کا مطلب کیا ہے؟ قریش جو ہے ویل کو کہتے ہیں, دریا میں ویل ہے نہیں, اس کو کہتے ہیں قریش. یہ آئے تو کیا ہوگا؟ پورے مچھیاں پیک اپ ہو جائیں گے, کوئی نہیں رہے گا, صاف رستہ ہوگا. اس طریقے سے یہ سہر جو تھے ان کو بہت عزت تھی. جہاں کہیں بھی جاتے ہیں تو لوگ کیا کہتے ہیں ان کو؟ قریش, یہ آگے ہٹ جائیے آپ, اب جو بھی بات کریں گے یہی کریں گے, جو بھی فیصلہ ہوگا یہی فیصلہ کریں گے. تو اس لحاظ سے سارے عرب میں مشہور ہو گئے, سمجھے آپ. اور قریش کا قبیلہ سارے عرب میں مشہور تھا کیونکہ ان لوگوں کے پاس کعبے کی تولیت تھی, کعبے کی دیکھ بھال یہی لوگ کرتے تھے. تو کنانہ جو ہے ان کے اولاد میں سے, سہر بن نضر بن مالک بن کنانہ, یہ مشہور ہوئے, انہی کا نام ہے قریش. اب قریش کو آ گیا, اب یہاں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نسل ہے. اب قریش میں جو ہے مشہور چند قبائل ہیں جس کا نام میں ذکر کرتا ہوں. سب سے پہلے سہم, بنو سہم قریش کے نیچے, قریش کے نیچے لکھ لیجئے بنو سہم. بنو سہم کون ہے؟ یہ انہی قبیلے میں سے ہیں. کون؟ عمرو بن عاص. سنے نہیں ہے؟ عمرو بن عاص فاتح مصر, چوٹی کے صحابی, یہ قبیلے سے ہیں. انشاءاللہ میں آگے چل کر بتاؤں گا کہ قریش کی جتنی بھی قبائل ہیں ان لوگوں کو ایک ایک ذمہ داری کی, چونکہ یہ لوگ مکے میں حکومت کر رہے تھے تو ایک ایک آدمی ایک ایک منسٹری سنبھالا ہوا تھا. آگے چل کر بیان کروں گا کہ کون کون کس کی کیا کیا ذمہ داری تھی. تو بنو سہم مشہور ہیں, ان میں سے عمرو بن عاص ہیں, آج بھی لو یہ لوگ موجود ہیں سہم کے نام سے. تو یہ جو بڑے مضبوط لوگ تھے, حرم کے اندر رہتے تھے, مکے میں رہتے تھے. اس کے بعد عدی, بنو عدی, عدی, عدی. یہ بنو عدی کون ہے؟ کون ہے بنو عدی؟ کون بتائیں؟ ہاں, عمر بن خطاب کا قبیلہ ہے بنو عدی. بنو عدی عمر بن خطاب کا قبیلہ بنو عدی. جی, قبیلے کی کئی ذمہ داریاں ہیں. جی انشاءاللہ آگے چل کر آئیں گے بات انشاءاللہ. اس کے بعد ہے مخزوم, بنو مخزوم, بنو مخزوم. کئی نام سننے کو مل رہے ہیں, بچوں کا نام رکھ سکتے جی, مت رکھیے. عام طور پہ ناموں کے مطلب اچھے نہیں ہوتے. عرب کے پاس طریقہ یہ تھا کہ وہ اپنے بچوں کو بڑے مضبوط نام رکھتے, کلب کتا, جی, فخر پتھر, جبل پہاڑ, تلوار کے نام, ہشام توڑنے والا, جی, ایسے نام رکھتے تھے اپنے بچوں کو. غلاموں کو نرم نام رکھتے تھے, زہرا, پھول, جی, یہ چھوٹے چھوٹے نرم نام رکھتے تھے. اس لیے رکھتے تھے کہ لوگ نام سن کر ہی پریشان ہو جائیں. جی, اس لیے رکھتے تھے کہ فلاں قبیلے کے لوگ نام سنیں تو بولیں بھائی ذرا ٹھہر کے بات کریں گے, مسئلہ ہے لوگوں کے پاس. جی, تو اس لیے جو ہے عرب کے جو نام ہیں اسے مت رکھیے آپ. تو نمبر تین ہے مخزوم. مخزوم اس میں سے کون ہے؟ بنو مخزوم کون ہے؟ ابو جہل, اور اس کے بعد خالد بن ولید مخزومی, ولید بن مغرہ المخزومی. ولید بن مغرہ کون ہے؟ آگے آئیں گے نام. جی, مخزومی, مخزوم, ولید بن مغیرہ, خالد بن ولید مخزومی, مخزوم, بنو مخزوم کے. ان کی بھی غیر معمولی ذمہ داریاں تھیں, وہ انشاءاللہ بعد میں آئیں گے. نمبر پانچ بنو زہرہ. ہاں سر, بنو زہرہ. بنو زہرہ کون ہے یہ؟ ان میں سے کون ہے؟ زبیر بن عوام.
बनू जहरा, अब्दुर्रहमान बिन औफ, अब्दुर्रहमान बिन औफ, अब्दुर्रहमान बिन औफ जानते ही नहीं जानते हैं अवाम, अब्दुर्रहमान बिन औफ यही जहरा कबीले के हैं, इनकी भी एक बहुत बड़ी मिनिस्ट्री थी, ये भी कुरैश थे तो हाँ अब्दुर्रहमान बिन औफ उसके बाद कुसी, कुसी बनो कुसी, कुसई बोले नहीं फिर कुसई, कुसई ये गैर मामूली आदमी है, कुसई जो है उसके लिए एक अलग दर्द है इंशाल्लाह बाद में हम देंगे, कुसई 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 आप साथ या कुसई कौन है ये, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुतल्लिब बिन हाशिम बिन अब्दुल मुनाफ बिन कुसई, कुसई कुसई यही है। तो ये क्या है, इन्हीं की नस्ल से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। कुसई के चार बेटे थे, कुसई जो थे इसके चार बेटे अब्दुद्दार, ये दूसरे थे लेकिन इसमें काबिल जिक्र अब्दुल मुनाफ, अब्दुल मुनाफ नाम भी देखे अब्दुद्दार, अब्दुल शम्स, अब्दुल मुनाफ, पूरे नाम क्या है अब्दुल शम्स, शम्स क्या क्या मतलब क्या, खुर्शीद सूरज का बंदा, ये समय वाला है जल जाए इसलिए नाम गरम अब्दुल मुनाफ। तो अब्दुल मुनाफ के जो है कई बच्चे थे, उसमें चंद लोग मशहूर, उसमें सबसे पहले कौन है हाशिम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके बाद मुत्तलिब, उसके बाद नौफुल, उसके बाद अब्दुल शम्स। तो ये लोग थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए तो मक्के में थे। तो अरब के चार तीन कसम है, अरब बादिया, अरब आरिबा, अरब मुस्तारिबा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के में आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसपास मुदर कबीले के लोग, जिनके ताल्लुक से आपने सुना यही लोग थे, दुश्मन दोस्त पूरे ही मुदर कबीले के लोग, इसमें से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। कुसी के ताल्लुक से सुन लीजिए, ये जो कुसी है कुसी बिन किलाब, इसका माजरा ये है, चूंकि काफिर है तो फिर इज्जत कम है, देखता है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना, तो ये इनके जो बाप हैं किलाब, एक खतरनाक लड़ाई हुई इंशाल्लाह कल बताएंगे, लड़ाई हुई उसमें क्या हो गया कि पूरे कुरैश के लोग मक्का छोड़कर भाग चले गए और मक्के में खुजा के लोग आ गए, खुजा कल इंशाल्लाह तफसील चाहेंगे बाद में, वो लोग आकर मक्के में मुस्तौली हो गए, मक्के में इनकी हुकूमत हो गई। तो ये जो कई लोग निकल गए थे उसमें से जो है कुसी के जो वालिद जो गुजर गए थे, तो उनकी वालिदा थी जो बनू अजरा कबीले की थी, जो शाम में रहते थे, वहां चली गई, किसे लेकर, कुसी को लेकर उधर चली गई। अब देखिए पूरा कुरैश मक्के में नहीं है, बनू किनाना के लोग पूरे निकल गए हैं, मक्के में अब कौन है, खुजा के लोग हैं, जुरहुम और खुजा ये लोग मक्के में, खुजा कौन है, रबिया, रबिया के लोग। तो मक्के में ये लोग हैं मुस्तौली, कैसे है मक्के में इसकी अलग तारीख है, इंशाल्लाह हम कल बहस करेंगे इसमें, कल वक्त मैंने आईना मजलिस में। तो ये पूरे भाग चले गए, तो उसमें उसी जो थे ये भी जो है शाम की तरफ चले गए, वहां गए वालिदा के साथ रहे, उनके कबीले वालों के साथ रहे। जब बड़े हुए तो उनके वालिदा ने उनको बताया कि देखो भाई हम लोग मामूली लोग नहीं है, क्योंकि अरब सारे अरब में ये काबा, ये मक्का, ये हज की अहमियत थी सारे अरब में, जब से इब्राहिम अलैहिस्सलाम गए थे उसके बाद पूरे अरब के लोग हर साल हज को आते थे, हज को आना इनके लिए बहुत बड़ी जरूरत थी, दीनी लिहाज से भी दुनिया लिहाज से भी, दुनिया लिहाज से तिजारत करते थे, इसलिए मक्का क्या है उम्मुल कुरा, तमाम परियों की माँ, तमाम बस्तियों की माँ, पूरे अरब इधर जमा होते थे बिजनेस के लिए, और उधर क्या है एक मार्केट लगती थी जिसका नाम सुक रुकाव, ये गैर मामूली मार्केट थी, इसमें पूरे तिजारत के सामान मिलते थे, खाने पीने की चीज लेकर कपड़े से लेकर हर किस्म की चीज जो है इस मार्केट में मिलती थी, इसलिए उका लगता था। उसके बाद मीना का एक बाजार लगता था, उसके बाद हरम है काबा है, तो इस एतबार से हज की अहमियत, काबे की अहमियत और मक्के की अहमियत हर अरबी के जहन में क्या थी, बहुत बड़ी अहमियत रखती थी, हर अरबी जानता था कब काबा क्या है, चाहे वो यमन का हो, चाहे शाम का हो, या फिर इराक का हो, जहां कहीं भी का हो, काबे की अहमियत, काबे को आना, काबे को देखना, हरम में आना, ये क्या है इनकी उम्मीद और उमंगे होती, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ क्या थी,
اللهم إني أسكنت ذريتي في واد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. اللهم उसके बाद क्या है, وجعل أفئدة الناس تهوي إليه. ऐ अल्लाह लोगों के दिलों को इस घर के तरफ मोड़, इस घर के तरफ मोड़, पूरे लोगों के दिलें इसके तरफ मायल हो गई. इसको देखना है गोया कि इन लोगों की जिंदगी का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था अरबों के पास उस जमाने में. अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे मुसलमानों के पास भी है, हर आदमी चाहता है देखें, लेकिन अब टीवी आने के बाद जो है अहमियत कम हो गई. ये बहरहाल तो क्या था, तो इनकी वालिदा ने, कुसई की वालिदा ने बताया कि कुसई हम लोग मामूली लोग नहीं हैं, ये जो काबा तो सुन रहा इसके लिए लोग जाते हैं, इतनी मेहनतें करते हैं, ये असल हमारे ही तौलियत में था, हम इसके जिम्मेदार थे, हम इस्माइल के खानदान के हैं, हम इसके जो है ज्यादा हकदार हैं. हमको तो बाहर निकाल दिया गया, बनू खुजा के लोग ने हमको बाहर निकाल दिया. ये कहकर जो है जब कुसई को जो है ये बातें कही गई, तो बचपन से ही इनको क्या है ये आइडिया आ गया कि वापस मक्का जाऊंगा और मक्के में जाकर वापस बनू कुरैश की जो है सल्तनत कायम होगी, काबे की देखभाली उसकी तौलियत हमारे हाथ में होगी. तो जब बड़े हुए उसी एतबार से मक्का निकल कर आए, मक्का में आकर एक कबीले जुरहुम के एक शख्स से शादी की, बेटी शख्स के बेटी से शादी की. उस शख्स का नाम भी आता है तारीख में, उसका नाम था अमर बिन हारिस बिन मुबाब अल जुरहुमी, मुबाब अल जुरहुमी. तो यह है इसकी बेटी से शादी की, उसके बाद जो है मक्के में थोड़ा सेटल होना शुरू हुआ. अब जब ये सेटल हुए तो उनका मेन प्रोजेक्ट ये था, मेन काम इनका ये था कि ये जितने भी कुरैश कबीले के थे उन लोगों को ला लाकर मक्के में बसा देखे, जहां मालूम है बनू किनाना का आदमी है, फौरन गए उसे लाए मक्के में बसाए, उधर गए मक्के में बसाए, मक्के में बसाए, यहां तक कि मक्के में बहुत बड़ी तादाद हो गई. किसकी? कुरैश की बहुत बड़ी तादाद हो गई, और कुरैश की अहमियत लोगों की नजर में थी. तो इस एतबार से जब लोग इसके पास जमा हो गए, तो इसकी जो बीवी थी जो क्या थी, जुरहुम कबीले के एक आदमी की बेटी थी. जो आदमी जब गुजर गया, जुरहुम का वो आदमी था वो गुजर गया, ये जुरहुम का जो आदमी गुजर गया यानी कुसई का जो ससरा था, इसकी जिम्मेदारी हरम की सिकाया और रिफादा की थी. सिकाया रिफादा क्या है, हाजी को खिलाना हाजी को पिलाना, ये इसकी जिम्मेदारी थी. किसकी? ये जो कुसई का ससरा था उसकी जिम्मेदारी थी. जब वो ससरा वफात पाया तो इसने कुसई को कहा कि ये जिम्मेदारी तेरे हाथ में, ये जिम्मेदारी तेरे हाथ में. इस एतबार से कुसई को एक मिनिस्ट्री मिल गई, कई मिनिस्ट्री थे इंशाल्लाह कल आएंगे बातें, उसमें एक मिनिस्ट्री नसीब हो गई, और वो क्या थी, मेन मिनिस्ट्री नहीं, हाजियों को खिलाना हाजियों को पिलाना. इस एतबार से इन्होंने क्या किया, हाजी को, हाजियों की बड़ी अच्छी खिदमत की. इससे पहले जो जुर्म के लोग थे, खुदा के लोग थे, इन लोगों ने हाजियों के साथ बड़ा बदतरीन सलूक किया, हाजियों का माल लूटना, उनके जो है चीजों को जो है हड़पना, उनको जो है बेइज्जत करना, उनके लोगों को जो है मारना पीटना, ये इनका काम था. लेकिन जब से कुसई आए थे इन लोगों ने इन्होंने हाजियों की बड़ी अच्छी अहमियत जो है खातिर मदारत की, बड़ी अहमियत दी उन लोगों को, खास तौर पर खाने पीने में. इन्होंने एक प्रोजेक्ट शुरू किया था, वो क्या था, क्या था प्रोजेक्ट, पानी लाते थे जमजम का, मामूली पानी, उसके बाद खजूर, और उसके बाद किशमिश, ये सब डालकर जो है एक जो है जूस बनाते थे, बनाकर जो है मीना में और उसके बाद मुजलिफा में हरम में रख लेकर खड़े हो जाते थे, जो भी हाजी आते उनको डालकर पिलाते थे. इस लिहाज से सारे अरब में मशहूर हो गए, गैर मामूली चीज है, इससे पहले कोई नहीं किया. कितना होशियार आदमी है, देखिए मशहूर होने के लिए सारे अरब मशहूर है, खिलाता पिलाता है आदमी जी. और उसके बाद मीना में क्या इंतजाम किए, रोटियों को चूर कर, रोटी जो है इसे बनाकर चूर कर, इसे पानी में मिलाकर जो है लोगों को देना शुरू किए, लोगों की खिदमत, खिलाना पिलाना. जो भी गरीब आदमी है वहाँ आ सकता है, इनके पास खा सकता है. ये एक प्रोजेक्ट, इसमें गैर मामूली शोहरत हुई इनकी, मशहूर हो गए. और उसके बाद इन्होंने दारुल नदवा खोला था. दारुल नदवा क्या है, ये उसई के लोगों ने, बनू किनाना के लोगों ने पूरे मिलकर ये दारुल नदवा शुरू किया था. ये दारुल नदवा क्या है, जिसमें पूरे कुरैश के लोग बैठते थे, बैठकर जैसे आप समझिए कि पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में इसके मेंबर्स जो है, पार्लियामेंट में जो काम होता था उस तरीके से दारुल नदवा इन्होंने शुरू किया. तो इसमें मेन प्रोजेक्ट ये था कि हाजियों पर जुल्म ना हो, जो भी हाजी हैं उन पर जुल्म ना हो, अगर किस पर जुल्म हो गया है तो उसका हक लेकर दें. जो भी आगे चलकर मीना में जो जिम्मेदारी है, मक्के में जो साफ सफाई है, ये सब जो है इसी पार्लियामेंट में लोग डिसाइड करते थे.
दारुन नदवा शुरू करने वाला कौन है? यही कुसी। तो जब ये मशहूर हो गया तो लोगों ने इनसे वरगलाया, बोले कि तुम इतने काम कर रहे हैं और तुम कुरैश के हैं तो तुम ज्यादा हकदार हो बनू खुजाया से, बनू खुजाया से तुम ज्यादा हकदार हो कि मक्के की सल्तनत तुम्हारे पास हो, तो लिहाजा जरूरी है कि तुम बनू खुजाया को हटाए और तुम लोग दोबारा वापस आए। अब कुसी की पुरानी जो है उम्मीद थी, ये पुरानी ख्वाहिश थी, बोला लब्बैक, सही बात कह रहे तुम। ले फिर जो है दारुन नदवा में जमा हुए, फिर जो है मजबूत लश्कर बनी, लश्कर बनकर जो है अकबा मीना के करीब एक जगह है जहां मजबूत लड़ाई हुई, बनू खुजा बनू बकर दोनों उस वक्त मिलकर थे और कुरैश, और इस लड़ाई में कुरैशियों ने खूब मारा बनू खुजा और बनू बकर को, और उसके बाद जो है कुसई को जीत हासिल हुई, अल्लाह ताला ने इनको जीत दी। उसके बाद जो है पूरा मक्का इनके मातहत आ गया, और जब अरब ने सुना कि बनू खुजा जो पिछले 300 साल से हुकूमत कर रहे हैं और बनू बकर ऐसे मजबूत लोगों को कुरैश के इन लोगों ने खत्म कर दिया है, तो और ज्यादा अहमियत बढ़ गई। अब पूरे लोग क्या है, एक तरफ से अच्छाई और दूसरी तरफ से मजबूती, ये दो जमा होना था। और उसके बाद जो है कुरैश को 4 साल लग गए, सारे अरब में मशहूर हो गए, और उसके बाद से लेकर क्या है इन्हीं की सल्तनत रही मक्के में, कब तक? ज़ुहूर इस्लाम तक, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने तक। जी ये था कुसी का वाकया, और चंद वाकया इंशाल्लाह हम कल के मजलिस में देखेंगे। हज़ा बिल्लाह तौफीक व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाइन।